देव्यै महादेव्यै शिवायै सततं नमः। नमः प्रकृत्यै भद्रायै नियता प्रणता स्मता। या देवी सर्वभूतेषु विष्णुमायेति शब्दिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। देवी शक्तिर आधार, देवी समस्त शक्तिर मूल, सृष्टिर आदि अंत हेउछंती सेही शक्तिमयी मा दुर्गा, सेही जोगमाया सेही महाशक्ति दुर्गति नासिनी और शक्ति स्वरूपिणी, जे जड़ शरीर रे प्राण संचार करंती सेही तो शक्ति, जे अदृश्य सत्ताटीर उपस्थिति बिना सारा जगत अचल सेही दृश्यहीन प्रभाव ही शक्ति, सेही शक्तिर एक महान परिप्रकाश हेउछि प्रकृति, सेही प्रकृति ही माँ सेही दुर्गा दुर्गति नासिनी। जगतर दुर्गति नाश करिबा उद्देश्य रे तांकरि आविर्भाव, आसुरिक शक्ति उपरे विजय लाभ करिबा ही तांकरि आशीर्वादर आयुध, असत्य अन्याय अधर्म उपरे सत्य न्याय और धर्मर विजय पाई से ही आराध्या, से ही जगत जननी मांकर आराधना होई आसुची सृष्टिर आरंभरु, जेउ जुगरे जेउ रूपरे से पूजिता होई थांतु ना काहे कि ताहा ही हेउछि केवल ए शक्तिर पूजा। अहं रुद्रेभि वसुभिश्चराम्यहं आदित्यैरुत विश्वदेवै अहं मित्रावरुणो भावि भरमहं शारदीय दुर्गा पूजा भारतीय संस्कृतिर एक अनन्य अध्याय। जगधात्री माँ दुर्गा प्रत्येक भारतीयंक प्राणतंत्रीरे सृष्टि करंती बराभयर मंत्र भक्ति आउ शक्तिर अपूर्व ऐक्यतान। श्वेत काशतंडी फूल आउ नील आकाशर श्वेत मेघमाळार पटुआर मध्यरे आम गहनाकु ओल्हाइ आसिछन्ती से आउ पूजा पाउछन्ती चारिआडे। शास्त्र कहे अन्य दिन मानकरे करा जाउथुबा आराधना ओ पूजा तुलनारे नवरात्र रे करा जाउथुबा पूजा अधिक फलदायक होइथाय। प्रकृति परिवर्तनर एही शुभ मुहूर्त रे करा जाउथिबा शक्ति पूजा मणिषकु शुभ फल प्रदान करबा सह दैनंदिन जीवन उपरे उत्तम प्रभाव पकाइथाय। एही नवरात्र भारतीय आस्था ओ परम्परार एक अनन्य पर्व। शक्ति आउ अधिष्ठात्री देवी माँ दुर्गांकर पूजन ओ आराधनारे एहि नवदिन रे रहिछि एक अभिन्न महत्व। माँ दुर्गा हेउछंती शक्ति स्वरूपिणी तथा शक्तिर अधिष्ठात्री देवी आद्य प्रकृति जगत जननी। से अचिंत्य से अरूप से अविभक्त सत्व रज तम त्रिगुण धारिणी देवी आम अंतर मध्यरे भक्ति रूपे श्रद्धा रूपे स्मृति रूपे तुष्टि रूपे भ्रांति रूपे सर्वोपरि मातृ रूपे अवस्थान करंती।
ତାଙ୍କରି ମହିମା ଅପାର ଆଶୀର୍ବାଦ ଭରା ମୁଦ୍ରାରେ ସର୍ବଦା ବରଦାସେ ସେ ମଙ୍ଗଳମୟ ମୋକ୍ଷଦାତ୍ରୀ ଅଭୟଦାୟିନୀ ଦ୍ରାସରୁ ଗ୍ରାସରୁ ଭୟରୁ ବିଭୋରୁ ମନୁଷ୍ୟକୁ ଉଦ୍ଧାର କରିବା ନିମନ୍ତେ ଏହି ମମତାମୟୀ ଶକ୍ତି ସ୍ୱରୂପିଣୀ ଦେବୀ ମା ଦୁର୍ଗାଙ୍କର ଆବିର୍ଭାବ ଶକ୍ତି ପ୍ରଦାୟିନୀ ମା ଶକ୍ତି ହିଁ ସୃଜନର ମୂଳ ଆଧାର ଶକ୍ତି ଜଡ଼କୁ ଚୈତନ୍ୟମୁକ୍ତ କରେ ପ୍ରକୃତି ଓ ପୁରୁଷର ମହାମିଳନରେ ସୃଷ୍ଟିର ସର୍ଜନ ସମ୍ଭବ ହୋଇଛି ପ୍ରାଚୀନ ଶ୍ଳୋକରେ କୁହାଯାଇଛି ଏକୈବ୍ୟ ଶକ୍ତି ହିଁ ପରମେଶ୍ୱରଭ୍ୟ ବିବିଧା ବଦନ୍ତି ବ୍ୟବହାର କାଳେ ଭବେ ଭବାନୀ ପୁରୁଷେଷୁ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ପ୍ରଳୟ ତୁ ଦୁର୍ଗା ଧ୍ୱଂସେ ତୁ କାଳୀ ଅର୍ଥାତ୍ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଏକ ହିଁ ଶକ୍ତି ତାହା ମୂଳତଃ ଜ୍ୟୋତିର୍ପ ଓ ବ୍ରହ୍ମସ୍ୱରୂପ ବେଦରେ କୁହାଯାଇଛି ଏକହମ ବହୁଶ୍ୟମ ଅର୍ଥାତ୍ ମୁଁ ଏକ କିନ୍ତୁ ବହୁରେ ପରିଣତ ହୁଏ ଏକମେବ ଦ୍ୱିତୀୟମ୍ ମୁଁ ଏକ ଓ ଅଦ୍ୱିତୀୟ ବ୍ରହ୍ମ ସତ୍ୟ ଜଗତ ମିଥ୍ୟା ସେହି ବ୍ରହ୍ମପୁରୁଷଙ୍କର ମୂଳ ଶକ୍ତିକୁ ଭବ ରୂପେ ଆବାହନ କଲେ ସେ ଭବାନୀ ରୂପରେ ଆବିର୍ଭୂତ ହୁଅନ୍ତି ଶ୍ରୀ ସମ୍ପଦ ତଥା ପୁରୁଷାର୍ଥ ଲାଭ ପାଇଁ ଆବାହନ କଲେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ରୂପରେ ଦୁର୍ଗତି ବିନାଶ କରିବା ପାଇଁ ଦୁର୍ଗା ଭାବରେ ଓ ପ୍ରଳୟ କାଳରେ ଧ୍ୱଂସର ମହାଶକ୍ତି ମହାକାଳୀ ଭାବରେ ଆବିର୍ଭୂତ ହୁଅନ୍ତି ଆଦିଶକ୍ତି ବୈଦିକ ପଞ୍ଚଦେବତାଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଅମ୍ବିକା ରୂପରେ ମଧ୍ୟ ଆବିର୍ଭୂତ ହୋଇଛନ୍ତି ଓଂ ଗଣି ନାରାୟଣ ରୁଦ୍ରେ ଅମ୍ବିକେ ଭାସ୍କରେ ତଥା ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ନକର୍ଦେବଂ ପଞ୍ଚଦେବ ନମସ୍ତୁତେ ବୈଦିକ ପଞ୍ଚଦେବତା ଶ୍ରୀ ଗଣେଶ ନାରାୟଣ ଅମ୍ବିକା ଭାସ୍କର ଓ ରୁଦ୍ର ଭିନ୍ନ ନାମ ଓ ଗୁଣବାଚକ ହେଲେ ମଧ୍ୟ ତତ୍ତ୍ୱ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଅଭିନ୍ନ ବୋଲି କୁହାଯାଇଛି ବେଦ ବର୍ଣ୍ଣିତ ସୃଷ୍ଟି ତତ୍ତ୍ୱରେ ବ୍ରହ୍ମ ପୁରୁଷ ଆଦ୍ୟରେ ବ୍ରହ୍ମା ବିଷ୍ଣୁ ଏବଂ ରୁଦ୍ର ଅବତାର ନେଇଛନ୍ତି ସେହିପରି ଆଦି ପ୍ରକୃତି ତିନି ଦେବୀ ହୋଇ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କ ସହିତ ବୈଷ୍ଣବୀ ଭାବରେ ବ୍ରହ୍ମାଙ୍କ ସହିତ ବ୍ରାହ୍ମୀ ଭାବରେ ରୁଦ୍ରଙ୍କ ସହିତ ରୌଦ୍ରୀ ଏବଂ ମହେଶ୍ୱରଙ୍କ ସହିତ ମାହେଶ୍ୱରୀ ରୂପ ଗ୍ରହଣ କରିଛନ୍ତି ବେଦରେ ନିର୍ଗୁଣ ବ୍ରହ୍ମସ୍ୱରୂପ ସୁଗୁଣ ଯୁକ୍ତ ହୋଇ ମୀନ କଚ୍ଛପ ବରାହ ନୃସିଂହ ବାମନ ପରଶୁରାମ ରାମ ବଳରାମ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଆଦି ଦଶବତାର ହେବା ଭଳି ଦେବୀ ଭାଗବତରେ ଆଦି ଶକ୍ତି ଦଶ ମହାବିଦ୍ୟାର ରୂପ ନେଇଛନ୍ତି ଦକ୍ଷ ରାଜାଙ୍କ ଯଜ୍ଞରେ ଅନାହୃତା କନ୍ୟା ପାର୍ବତୀ କ୍ରୋଧାନ୍ୱିତ ହେବା କାଳରେ ତାଙ୍କ ଶରୀରରୁ ଦଶ ଦେବୀ ଦଶ ମହାବିଦ୍ୟା ଭାବରେ ଦଶ ଦିଗରୁ ଆବିର୍ଭୂତ ହୋଇଥିଲେ ସେମାନଙ୍କ କ୍ରୋଧାନ୍ୱିତ ରୂପ ଦେଖି ମହାଯୋଗୀ ମହେଶ୍ୱର ମଧ୍ୟ ଭୟଭୀତ ହୋଇ ମହାଦେବୀଙ୍କୁ ଶାନ୍ତ କରିବା ପାଇଁ ଦଶ ମହାବିଦ୍ୟାଙ୍କ ସ୍ତୁତିଗାନ କରିଥିଲେ କାଳୀ ତାରା ମହାବିଦ୍ୟା ଷୋଡ଼ଶୀ ଭୁବନେଶ୍ୱରୀ ଭୈରବୀ ଛିନ୍ନ ମସ୍ତାଚ ବିଦ୍ୟା ଧ୍ରୁମାବତୀ ତଥା ବଗଳା ସିଦ୍ଧି ବିଦ୍ୟାଚ ମାତଙ୍ଗୀ କମଳାତ୍ମିକା ଏକାଦଶ ମହାବିଦ୍ୟା ସିଦ୍ଧି ବିଦ୍ୟା ନମୋ ନମଃ ଦେବୀ ପୁରାଣ ଅନୁସାରେ କ୍ରୋଧାନ୍ୱିତ ପାର୍ବତୀ ଦକ୍ଷ ଯଜ୍ଞରେ ଆତ୍ମାହୁତି ଦେବା ପରେ ସତୀଙ୍କ ଦଗ୍ଧୀଭୂତ ଶରୀରକୁ କାନ୍ଧରେ ଧାରଣ କରି ଯୋଗେଶ୍ୱର ସଦାଶିବ ତାଣ୍ଡବ ନୃତ୍ୟ କରିଥିଲେ ଶିବଙ୍କୁ ଶାନ୍ତ କରି ସୃଷ୍ଟିର ସୁରକ୍ଷା ପାଇଁ ଦେବତାମାନଙ୍କ ଅନୁରୋଧରେ ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁ ସୁଦର୍ଶନ ଚକ୍ରକୁ ପଠାଇ ସତୀଙ୍କର ଅଙ୍ଗଚ୍ଛେଦନ କରିଥିଲେ ଛେଦିତ ଅଙ୍ଗ 52 ସ୍ଥାନରେ ପଡ଼ିଥିଲା ତାହା ହିଁ ପରବର୍ତ୍ତୀ କାଳରେ ମୂଳ ଶକ୍ତିପୀଠ ଭାବରେ ଖ୍ୟାତ ହୋଇଥିଲା ଶାକ୍ତ ଧର୍ମର ବିକାଶ କାଳରେ ଓ ତନ୍ତ୍ର ଯୁଗର ପ୍ରଭାବରେ ଏହି ଶକ୍ତିପୀଠ ଗୁଡ଼ିକର ଗୁରୁତ୍ୱ ବୃଦ୍ଧି ପାଇଥିଲା ଶକ୍ତି ତତ୍ତ୍ୱର ମୂଳଶାସ୍ତ୍ର ଭାବରେ ବେଦ ପୁରାଣ ବା ଦେବା ଭାଗବତ ଦେବା ମହାତ୍ମ୍ୟ ସପ୍ତସତୀ ଚଣ୍ଡୀ ବା ଦୁର୍ଗା ସପ୍ତସତୀ ବିଶେଷ ଖ୍ୟାତ ସପ୍ତସତୀ ଚଣ୍ଡୀ ମାର୍କଣ୍ଡେୟ ପୁରାଣର ଅଂଶ ବିଶେଷ 700 ଶ୍ଳୋକରେ ଏହା ବର୍ଣ୍ଣିତ ହେତୁ ଏହାର ନାମକରଣ ସପ୍ତସତୀ ଚଣ୍ଡୀ ଏହାକୁ ଦୁର୍ଗା ସପ୍ତସତୀ ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଏ ବେଦରେ ବ୍ରହ୍ମ ଯେପରି ଏକାୟମ ବହୁର୍ଭ୍ୟ ଅର୍ଥାତ୍
ମୁଁ ଏକ କିନ୍ତୁ ବହୁ ହୁଏ ବୋଲି କହିଛନ୍ତି। ଚଣ୍ଡୀରେ ସେହିଭଳି ଶୁମ୍ଭାସୁର ଯୁଦ୍ଧ କାଳରେ ଦେବୀ ଦୁର୍ଗା କହିଛନ୍ତି, ଏକବାହମ ଜଗତତ୍ୟ ଦ୍ୱିତୀୟକା ମମ ପରାହ। ଏ ଜଗତରେ ମୁଁ ଏକ ଅଛି, ମୋ ବ୍ୟତୀତ ଦ୍ୱିତୀୟ କିଏ ଅଛି? प्रकाश में अंधकार भी मैं, मार्ग में लक्ष्य भी मैं, मोह में त्याग भी मैं, कण भी मैं, ब्रह्मांड भी मैं, अंत भी मैं, आरंभ मैं। चंडी रे संधि तत्व रे देवी निजर सर्वव्यापकत्व और सर्वशक्तिर आधार रूपे निजकु प्रख्यापित करिसंती। जेपरी भगवत गीतारे भगवान कृष्ण अर्जुन को विश्वरूप दर्शन कराई निजर व्यापकत्व प्रदर्शन करिछंती, एवं भगवान कृष्ण जेपरी कहिछंती, यदा यदा हि धर्मस्य ज्ञानिर्भवति भारत अभ्युत्थानं धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। जब जब सत्य और धर्म की हानि हो जाती है और अधर्म और असत्य की वृद्धि हो जाती है तथा पाप का साम्राज्य स्थापित हो जाता है, तब तब मैं अपने को प्रकट करता हूं। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। मेरे अवतार धारण करने के तीन कारण होते हैं। पहला, आततायियों द्वारा पीड़ित साधु पुरुषों का उद्धार करना। दूसरा, दुष्टों का नाश करना। और तीसरा कारण है धर्म की पुनः स्थापना करना। चंडी पुराणरे देवी दुर्गा सही भली कहंती, इदं जदा जदा बाधा दन बोधा भविष्यति तदा तदा वर्तिज्यामि करिष्यामि अरि संसद खयम्। अर्थात जेतेबेले राक्षस मानकर प्रादुर्भाव बढ़िबो मु सेतेबेले आविर्भाव होई देवता मानकर शत्रु दानव को विनाश करिबी। बराह पुराण रे शिव अंधकासुर को त्रिशूल रे प्रहार करिबारु तार रक्तरु अंधक परि बहु शक्तिशाली असुर जात हेबार वर्णित होईछि। तेणु सेही रक्त सब को पान करिबा पई ब्रह्मा विष्णु आदि अष्ट देवता स्व देहरु अष्ट मातृका को जन्म देथिले। सेही अष्ट मातृका मनुष्यर अष्ट ऋपुरु जन्म बोली कहा जाए। एही अष्ट ऋपुरूपी अष्ट मातृका हेउछन्ति कामरु जोगेश्वरी, क्रोधरु रुद्राणी, लोभरु वैष्णवी, मोहरु कौमारी, मदरु ब्रह्माणी, माश्चर्यरु इंद्राणी, असूयारु वराही ओ शून्यरु चामुंडा। देवी महात्म्यरे दुर्गांकु सस्य पालिका देवी शाकंभरी रूपे वर्णना करा जायछि। सही आद्याशक्ति विश्व प्रसविनी विश्व मोहिनी देवी विभिन्न शास्त्र रे दुर्गा सिंहवाहिनी दुर्गा कुलिनी दुर्गा वन दुर्गा महिषासुर विनाशिनी दुर्गा जय दुर्गा ए सब नाम रे एवं द्विभुजा चतुर्भुजा षडभुजा अष्टभुजा दशभुजा द्वादशभुजा षोडशभुजा विंश भुजा और सहस्र भुजा आदि रूप से पूजा पाउछंती।
सतरे काहीं अनादि कालरु ए देश माटी रे शक्ति रूपिणी माँ दुर्गांकर पूजा होई आसुछि। युग परे युग, पीढ़ी परे पीढ़ी, वंश परे वंश भक्तिर सहित करि आसुछन्ति शक्ति रूपिणी देवी दुर्गांकर पूजा आउ आराधना। भारतीय भक्ति स्रोतरे प्रवाहित होई आसिछि मातृ पूजार परंपरा। मणिषर हृदय मातृशक्तिर विभोर हो उठी। प्रतिटि प्राणरे मातृ महिमार पुण्य जाह्नवी प्लावित हो आसुछि। जननीर पूत पवित्र चरणरे भक्ति अर्घ्य अर्पण करी संतानटी प्रार्थना करे। ओ अश्वतमाय सत्कमाय तमसमाय ज्योतिर्गमाय मृत्युर्मम अमृतंगमाय। हे देवी, मते असत्यरु सत्य, अंधाररु आलोक एवं मृत्युरु अमृत आड़क नहीं जाओ। मागो करुछि तिथि गुहारी मुझे भक्ति रखूल अजारी हृदय कुमार कर निर्मल हृदय कुमार कर निर्मल एकाधारे विश्व प्रसविनी और विश्व संघारिणी। आम संस्कृति केतेबेले नरमुंड माड़िनी ध्वंसरता काली रूपरे केतेबेले असुर मर्दिनी दुर्गति नाशिनी दुर्गा रूपरे केतेबेले विश्व जनयत्री चीर जौवना गौरी रूपरे केतेबेले पुणि विश्व शासनरता विश्व मोहिनी भुवनेश्वरी रूपरे तो आउ केतेबेले प्रीति संपदर प्रतिमा माँ लक्ष्मीको रूपरे आराधना करा जाए। सेही देवी हेउछन्ति विश्व शक्तिर उत्स। सारा विश्वरे प्रत्येकटी वस्तुरे ए देवी शक्ति रूपरे अवस्थान करुछन्ति। तांकरी ठारु प्रत्येक वस्तुर सृष्टि, तांकरी कोळरे सबुरी अवस्थिति, पुणि तांकरी ठारे समस्तंकर शेष परिणति। तांक सहायता बिना शिव मध्य शक्तिहीन होई पड़न्ति। पुराणरे वर्णना करा जायछि आसुरिक शक्तिर विनाश पई देवता गणंक सतचेष्टा विफल होई जिबा परे ब्रह्मा विष्णु ओ महेश्वरंकर पवित्र शरीररु उग्र तेज निसृत होईथिला। सही तेजरश्मीर एकीभूत सता महीयसी देवी ज्योतिर्मयी माँ दुर्गा। से दिन 33 कोटी देवदेवी को बराभय देवानिमित्त आविर्भूता होइथिले माँ। शिवंक ठारु त्रिशूल, विष्णुंक ठारु चक्र, ब्रह्मांक ठारु कमंडलु, वायुंकर धनुर्बाण, इंद्रंकर वज्र, जमांकर कालदंड प्रभृति शक्तिर अधिकारिणी सही महाशक्ति माँ दुर्गा महाप्रतापी महिषासुरर विलोप घटाई देवलोकरे प्रतिष्ठा करिथिले शांति। एवं इंद्र चंद्र वरुण प्रभृति देवदेवी गण और ऋषि माने कुंकुम चंदन धूप दीप नैवेद्यादि सहित विधि पूर्वक देवींकर अर्चना निमित्त स्तुति करिथिले। शक्ति ही प्रकृति, शक्ति बिना ए संसार अनित्य। मातृशक्ति, मातृपूजा, देवी आराधना इत्यादि ओडिया सामाजिक और सांस्कृतिक
धर्मियों परंपरा। शक्ति बिना ए पुरुष समाज सफल हो पारि नाही। शक्ति आदिमाता भाव पुराण रे वर्णित। एही आद्य आवाहनी सकल शक्ति रे संचारित मां को विभिन्न नाम और विभिन्न रूप रे पूजा करा जाए। मां दुर्गांकर नाम गुड़ी को होची काली, कात्यायनी, अपर्णा, चंडी, भगवती, माहेश्वरी, ब्रह्माणी, सारला, हिंगुड़ा, भैरवी, इंद्राणी, तारिणी, अंबिका, चामुंडा, डाकेश्वरी, बनदुर्गा, भवानी, सर्वमंगला, गोसामणी, चर्चिका, मातंगी, अभया, माधवी, कमला, मारुचि, कुमारी प्रभृति। देवभूमि ओडिशारे आठटी शक्तिपीठ बेस प्रसिद्ध। सेगुडिक हेउची झंकडर मा सारला, काकटपुरर मंगला, कोणार्करे रामचंडी, पुरीरे विमला, बांकीरे चर्चिका, जाजपुररे बीरजा, तालचररे हिंगुला ओ भुवनेश्वररे गौरी। एही अष्टदेवीक व्यतीत उत्कलर प्रख्यात शक्तिपीठ रूपे गंजामर तारा तारिणी, कटकर कटकचंडी ओ गड़चंडी, खटगार मा तारिणी, खोर्धार मा बरुणेई, भद्रकर भद्राकाली, बड़म्बार भटारिका, खलिकोट्र नारायणी ओ चिलिकार कालीजाई को महिमा सर्वविदित। दुर्गा शब्दरे दु शब्दर अर्थ समस्त अशुभ अमंगल एवं तार हत्या करिबा ही दुर्गा। देवता मानंकर दुर्गति कालरे से आविर्भाव होइथिबारु मध्य से दुर्गा। महिष आलस्यर प्रतीक। असुर शब्दरे अशुअर्थ स्वार्थ ओ रर अर्थ रक्षणकारी। एही अर्थरे असुर शब्दर प्रयोग करा जाय। वेदरे असुर को देवता मानंकर एक विशेष गुणवाचक बोली कहा जाय। आउ दुर्गा शक्तिर प्रतीक। दुर्गांको आराधना ही शक्तिर आराधना। अंधकारर विनाश पई आलोकर आराधना। अमंगलर विनाश पई मंगलर आराधना। रिपुर विनाश द्वारा सात्विकर साधना। या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमो तस्से नमो तस्से नमो तस्से नमो नमः। सतरे ए शुभ्र शरतर माधुर्य मातृ पूजार चुंबकीय आकर्षण शत्रु मित्र को बंधु बांधव को भाई भाई को आकर्षण करियाने गोटिए केन्द्रबिंदु को मातृ आराधना माध्यम रे समस्त बाद विसंवाद कलह मनांतर मतांतरर अंत घटाए समस्त मनरे आने निच्छक भावधारार उन्निश्य। झोली
माँ दुर्गा समस्त को शक्ति प्रदान करंतु, समस्त को बराभय दियंतु, समस्त जीवन रु दुख शोक दूर करंतु, अमंगल विनाश करी मंगल स्थापना करंतु, एवं समस्त जीवन रे खुशी लहरी खेलाइ दियंतु। केन्दुझर वासी अधिकतर कृषि उपर निर्भरशील, तेणु माँ धरावतरण समय रे आमे कामना करिबा सुख शांति समृद्धि सह केन्दुझर प्रकृति को अनाहत रखंतु एवं जमीरे जमीरे सबुज सुषमा भरी दियंतु। दुर्गा तो धारिणी दुर्गा निहंत्री दुर्गम दुर्गम ज्ञान दा दुर्ग दैत्य लोक दवानला दुर्गमा दुर्गमा लोका दुर्गमात्मस्वरूपिणी दुर्गमार्ग प्रदा दुर्गम विद्या दुर्गमाश्रिता दुर्गम ज्ञान संस्थान दुर्गम ध्यान भासिनी दुर्गमोहा दुर्गमगा दुर्गमार्थ स्वरूपिणी दुर्गमासुर संहंत्री दुर्गमायुध धारिणी दुर्गमांगी दुर्गमता दुर्गम्या दुर्गमेश्वरी दुर्गभीमा दुर्गभामा दुर्गभा दुर्गदारिणी नामावलिमिमां यस्तु दुर्गाया मम मानवः पठेत सर्वभयान्मुक्तो भविष्यति न संशयः ॐ दुर्गा देव्यै नमो नमः। नमो नमः।